गाइस गुड मॉर्निंग। अभी बज रहे हैं सुबह के 8 और आज का न्यू व्लॉग अभी स्टार्ट करते हैं। गाइस तो अभी चलते हैं बाहर, देखते हैं क्या होता है। तो यही गाड़ी और अभी स्टॉप और तो अभी मैं अंदर आ गया हूँ, इसको बंद करते हैं। ओके गाइस अभी मैं कर लेता हूँ फ्रंट से। गाइस अभी क्लीन करते हैं कार को और जब तक आप देखते रहिए। मास्क पकड़ लेता हूँ, अभी चलते हैं। और मैं कैमरे को यहाँ पे छोड़ देता हूँ। यहाँ कहाँ छोड़नी है तो पता नहीं चलता ना, तो 2 मिनट रुको। कैमरे को मैं छोड़ देता हूँ यहाँ। नहीं यार यहाँ पे सेट नहीं है, कर रहा हूँ। चलते हैं अभी आगे। यार मास्क नीचे आ जाता है बड़ी बड़ी। तो अभी मैं 1-2 दिन में बाइक ले लूँगा, फिर आपको आवाज़ क्लियर आने लग जाएगी ना, तो फिर सही रहेगा। क्या करें। चलिए गाइस तो अभी हम चलते हैं। इस पर ये ट्रक क्रॉसिंग करते हैं अभी। ओ भाई 4 मिनट चलते हैं। चलो शहर में ना जब तो ऊपर नहीं चलानी चाहिए ना गाड़ी। तो गाइस अभी चलते हैं तो देखते हैं आगे ये क्या सीन होता है। चलना भाई। गाइस मैं आपको बता दूँ, मैं राजस्थान में रहता हूँ। अरे भाई यार कार का एक भाई साइड करना। गाइस अभी चलते हैं आगे। ओके गाइस तो अभी मैं निकल के आपको अंदर मिलता हूँ, तब तक के लिए आप वेट। अभी चलते हैं बाहर। अबे भाई यार कितने व्हीकल आते हैं। चलते हैं अभी बाहर। जैसे का कुछ लोग इधर वाला डोर आपको पता है। चलते हैं सो गाइस अभी मैं चाय पी रहा हूँ, चाय पीनी है, स्टार्ट कर रहा हूँ। तो अभी जिन्हें मटरी बनाई है, ये है मटरी और ये रही हमारी चाय। ओके गाइस तो अभी मैं फाइनली सो के उठ चुका हूँ। तो अभी करते हैं अपनी साइकिल को वॉश। तो मैंने पानी डाल लिया था, देखते हैं आगे क्या होता है।
बाइक भी क्लियर हो चुकी है बिल्कुल। अबे यार ये थोड़ा रह जाता ना शीशी वगैरह, तो कोई बात नहीं। गाइस ये देखो गिरी हुई है। सो गाइस जो हमारी शॉप पे जो लड़के काम करते हैं तो उन्होंने यहाँ से नंबर प्लेट भी ख़राब कर दी थी और थोड़ी बहुत और ख़राब थी। अब थोड़ी स्टार्ट मुश्किल से होती है और ये भी तोड़ दिया था उन्होंने जो कि पहले था ऐसा। तो अभी मैं काम जाके आता हूँ, फिर आपसे आके मिलता हूँ गाइस। तब तक के लिए आप वेट कीजिए गाइस। सो गाइस तो अभी पोपट हो गया, मैंने अपनी एंड नहीं किया था क्योंकि मैं भूल गया था और अभी मैंने जस्ट देखा तो अभी मैं व्लॉग एंड कर रहा हूँ। तो आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। तब तक के लिए बाय।